दोस्तों हम लोगों को इसको डायरेक्ट करना है, तो वही सोच रहे हैं कि इसको डायरेक्ट कैसे करें कि सेफ्टी स्विच भी इसी में रहे और हमारा डायरेक्ट भी हो जाए। अब आप देख सकते हैं जैसे कि हम सटा रहे हैं, तो यहाँ पे एक लॉक लिए हैं हम, इसी लॉक को इसके अंदर में हम लोग डाल देंगे, जिससे कि हमारा सेफ्टी स्विच देख सकते हैं आपस में टच हो गया। यहाँ पे टच हो जाने के बाद में आप देख सकते हैं यहीं से हमारा अब स्पिन काम करेगा।